हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियोस में आपकी जियोफाई से रिलेटेड जो भी क्वेरीज हैं वो सब रिजॉल्व हो जाएंगी। सबसे पहली क्वेरी कस्टमर्स की आती है कि जियोफाई का लेटेस्ट मॉडल कौन सा है। सेकेंडली, जियोफाई 3 एज कम्पेयर टू जियोफाई 2 विच वन इज बेटर, कौन सा जियोफाई बेटर है। थर्ड, जियोफाई 3 का लेटेस्ट मॉडल किस लुक का है। ये बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है जो कि अब मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग के बाद आपकी सारी रिजॉल्व हो जाएंगी। चलिए आइए अनबॉक्स करते हैं जियोफाई के लेटेस्ट मॉडल जियोफाई 3 को। ये है जियोफाई 3 जो मैटे फिनिश के साथ आता है। इसके बाद यूजर मैनुअल्स, बॉक्स में आपको एक एडाप्टर मिलता है, डाटा केबल, बैटरी एंड वारंटी कार्ड। सो बैटरी निकाल लेते हैं। पैकिंग इज क्वाइट गुड एज यू कैन सी। यहाँ पे आपकी जियो की सिम लगेगी और इसमें एक सेपरेटली मेमोरी कार्ड स्लॉट दिया गया है, जियो की सिम एंड मेमोरी कार्ड। बैटरी इंसर्ट कर देते हैं। ऑन करते हैं इसको। प्रैक्टिकली मैंने दोनों जियोफाई के मॉडल यूज करे, JIOFI2 एंड JIOFI3 बहुत। ग्रीन सिग्नल बताता है कि इसकी बैटरी पूरी चार्ज है। ग्रीन सिग्नल अगेन इट इंडिकेट्स दैट गुड सिग्नल एंड वाईफाई ब्लू इंडिकेट्स अभी कोई वाईफाई डिवाइस कनेक्टेड नहीं है। नाउ अब मैं आपको बताता हूँ जियोफाई 3 का सबसे लेटेस्ट मॉडल ये है, वो ऐसा दिखता है। और जो प्रीवियस मॉडल है जियोफाई 2 का वो थोड़ा शाइनी फिनिश का है। अब मैं आपको डिफरेंस बता देता हूँ। जियोफाई 2 में 2 GB LPDDR2 रैम थी, जो कि जियोफाई 3 इस नए मॉडल में 512 MB मोबाइल DDR रैम है। पिछले वाले वर्जन में 4 GB NAND की रोम थी, लेकिन इस वाले वर्जन में आपको मिलेगी 1 GB NAND, जो कि आप देख सकते हैं कि कम कर दी गई है। लेकिन अकॉर्डिंग टू कंपनी का ऐसा कहना है कि इसमें ज़्यादा वाईफाई की स्ट्रेंथ है, मतलब ज़्यादा दूर तक इसकी वाईफाई की रेंज है एज कम्पेयर टू द प्रीवियस मॉडल, दैट इज जियोफाई 2। एंड जियोफाई 3 की वाईफाई स्ट्रेंथ प्रैक्टिकली बहुत अच्छी है, मैंने यूज़ करके देखा है। और उसके बाद माइक्रो SD कैपेसिटी दोनों में सेम रखी गई है। जियोफाई 2 में भी 32 GB थी और जियोफाई 3 में भी 32 GB है। दोनों में ही मिनी सिम डलती हैं। लेकिन जियोफाई 2 में जो प्रीवियस वर्जन था जियोफाई का, उसमें हम 30 डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते थे सेम टाइम पे, लेकिन इसमें हम 10 डिवाइस ही कनेक्ट कर सकते हैं प्लस 1 USB। पिछले वाले जियोफाई 2 में आपको मिलती थी 2300 mAh की बैटरी, लेकिन इस वाले वर्जन में आपको मिलती है 2600 mAh की बैटरी, जो कि अब 300 mAh से बढ़ा दी गई है। पिछले वाले वर्जन की डायमेंशन थोड़ी छोटी थी, लेकिन थोड़ा हैवी था और मोटा था वो। लेकिन जियोफाई 3 जो लेटेस्ट मॉडल इन्होंने निकाला है वो थोड़ा पतला है, मैटे फिनिश के साथ है, स्क्रैच आसानी से नहीं लगते। पीछे भी देख सकते हैं आप, मैटे फिनिश है। और इसकी बैटरी भी बढ़ा दी गई है बाय 300 mAh। अब देखते हैं इसका यूजेज। कनेक्ट करते हैं इसको अपने इसके साथ। आपको इसका पासवर्ड नीचे दिया गया होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे पासवर्ड। नाउ लेट अस कनेक्ट विद डिवाइसेस। पर्सनली मैंने दोनों जियोफाई 2 और जियोफाई 3 इस्तेमाल करे हैं। नाउ लेट अस चेक द स्पीड ऑफ दिस जियोफाई 3। एज यू कैन सी इसकी डाउनलोडिंग स्पीड आ रही है 7.25 Mbps, 6.56।
and now uploading speed probably 2.42 Mbps. Now downloading speed is 4.02 and uploading speed is 2.52 Mbps, so it is quite good. मैंने दोनों मॉडल यूज़ कर रखे हैं, JIOFI 2 और JIOFI 3, लेकिन JIOFI 3 की सिग्नल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी है JIOFI 2 के कंपेयर में, और JIOFI 3 की वाईफाई स्ट्रेंथ भी बहुत अच्छी है। मैं सेकंड फ्लोर पे प्लेस करता हूँ तो ग्राउंड फ्लोर पे इसके नेटवर्क आ जाते हैं, जो JIOFI 2 में नहीं था। और उसकी बैटरी बैकअप भी बहुत अच्छी है, नॉर्मल यूसेज के बाद मेरा 5 घंटे चल जाता है, जो प्रीवियसली मेरा 4 घंटे ही चल पाता था मैक्सिमम। सो आई रिकमेंड टू बाय JIOFI 3 एज कम्पेयर टू JIOFI 2, क्योंकि इसमें बेटर सिग्नल स्ट्रेंथ है, बेटर वाईफाई स्ट्रेंथ है एज कम्पेयर टू JIOFI 2। और मैंने आपको दिखा दिया JIOFI 3 का और लेटेस्ट मॉडल ऐसा दिखता है, आप देख सकते हैं। यही जियो की तरफ से लेटेस्ट मॉडल है JIOFI का। सो कीप लाइकिंग माई वीडियोज एंड थैंक यू।